तो गाइस ये आ गया। देखो गाइस दम तो है इसमें। अभी ऑटोमेटिक लैंडिंग हो रहा है, हम उड़ाने जाते हैं। लो गाइस, हम करने वाले आज ड्रोन की अनबॉक्सिंग। आज आपको पूरा बताएंगे कैसे चलता है और कितने का है यार। आप देखना, देख के बताना, वीडियो को लाइक सब्सक्राइब जरूर करें गाइस। और देखो आप गाइस, ये हमने मंगाया अजमेर से और आपको चला के बताएंगे इसकी और कैमरा क्वालिटी बताएंगे इसकी। इस बैटरी तो है नहीं, एक बैटरी हम लगाएंगे अभी। ये इसका रिमोट, ये बैटरी का इसकी एक ये भी है और इसके कुछ ये लगाने के सामान है गाइस। देखो ये इसके पीछे लगती है, ये से देखो, नहीं गलत हो गया, ये से लगती है गाइस। गाइस इसका ये पूरा खुलता है, चालू है गाइस। इसको यही चालू करके दिखाता हूँ आपको एक बार, फिर हम चलेंगे बाहर चलाने। गाइस ये रिमोट इसका, ये बोल गया चालू है गाइस। मैं गाड़ी चलता हूँ लेकिन उड़ाऊंगा ना तो ऊपर गिरेगा इसलिए ये भाई बोल रहा है मैं उड़ाऊंगा। ये देखो कैसे जाता है गाइस। आग की लग चुकी है, हम बाहर जाएंगे इसको उड़ाने के लिए। इसका ये मामला यहाँ पर सेट नहीं होगा, हम बाहर चलते हैं, इस बैटरी को ले चलते हैं और है ना इसके ये लगाने के लिए गाइस। ये रहे 4 है ना, इसके 4 है गाइस। बाहर चलते हैं, ला जाओ कैमरामैन को आगे चलने दो, पहले हम चलते हैं पीछे। तो गाइस ये बच्चे आ चुके हैं यहाँ पे, देखो देखने के लिए। गाइस उधर चलते हैं। तो गाइस यहाँ पे आके बैठ चुका है ये। तो भैया इसकी रेट क्या है? रेट हम बताएंगे, पहले वीडियो तो देखना पूरी, फिर बताएंगे हम रेट। ये इसको लगाते हैं हम गाइस। ये बहुत मुश्किल से लगते हैं इसके अंदर जाते हैं गाइस। ये गया है अंदर, अभी तो इसके नीचे फोन भी लगाएंगे, फिर भी उठाएंगे इसको। लग गया गाइस इसका। गाइस हो गया सेट बिल्कुल, ये चालू हो गया। इसकी एक और बैटरी है एक्स्ट्रा। ये रिमोट इसका देख लो, फोन तो बंद है इसका, चालू करते हैं पहले। चालू हो गया। वो गाइस उल्टा कर दिया। इसका क्या समझ में नहीं आ रहा, इसको देखना पड़ेगा पहले। अरे गाइस क्या हो रहा है इसका, रुकते पहले हम समझते हैं, फिर आपको समझाएंगे। रुक जाओ अभी। जो बट्टा में उतार देंगे गाइस गया, वो गिर गया। हो गया यार, आज क्या नीचे रख दे, बंद हो जाए अपने आप। इसलिए तो आपने देखी होगी इसकी वीडियो देखना। गाइस ये ना ऊपर के जगह नीचे वाला बटन दबा रहा है। एक साइड क्यों घूम रहा है, इसको देखते गाइस हम बुढ़ी पकड़ ले। हम देखते इसको, वहाँ पे उसका फोन लटकाएंगे इसके ऊपर। गाइस ये उड़ नहीं रहा है, अभी देखते इसको। गाइस वापस से मेरे ऊपर नहीं आ जाए। गाइस ऊपर नहीं जा रहा है, वो गया ऊपर गया, वो वापस से नीचे, वो घुस गए उधर पौधे में। सीधो का गाइस चालू हो चुका है, देखो दूसरी बैटरी लगा दी इसमें। क्या दूसरी बैटरी तो लगा तो दी हमने। वो गया।
देखो गाइस, एक पंगड़ी चल रही है इसकी। तो बेंडी कर दी होगी। बस ये टेढ़े हो चुके हैं। चलाते हैं इसको एक बार वापस। मार्जिन आयो, मार्जिन आयो। अरे गाइस वो इसको सीधा कर देते पहले इनको। अब तो काय काम नहीं करे। मुंह डाउन शरीर ने आज ऊपर वो एक पांव टूट गया ना। गाइस इसकी पंख टूट गया। ये रस का छोटा पेचकस ये इसकी है। अरे इनकी पॉकेट चेंज कर दूंगा मैं बीच बीच में। अरे बार बार में गाइस जब तक इसको चेंज कर, जब तक लाइक एंड सब्सक्राइब कर दो यार। गई इसके अंदर ये डाल दिया। चालू करते हैं इसको वापस। वापस उठा गाइस, वो बच गया, वापस से नीचे रख गया। गाइस अब अच्छे से उठ रहा है ये। गाइस समझ में नहीं आ रहा है, जाने का भी टाइम हो गया गाइस। अब एक दो बार और ट्राई कर लेते हैं, उठ जाए तो ऊपर। फिर बाबा रामदेव की जय। लास्ट दर्शन हो गया। हाँ उठा गाइस, वापस से उठ गया। गाइस वो हमारी पहुंच से बहुत दूर हो चुका है। गाइस पता नहीं इस खेत के अंदर घूम चुका है। हो रहा गाइस उठा तो सही ना। हमारी मेहनत कैसे थोड़ी, हमारी मेहनत रंग लाई गाइस। तो अब कर दो गाइस, पता है आपको क्या करना है। वो गया, वो वापस से गिर गया। बस ऊपर रख दिया उसको। चालू करते गाइस, देखना। वो गाइस वो नीचे गिर चुका है उधर। मुझे पता था गाइस इसका रिएक्शन ऐसे होगा। तो गाइस ये आ गया। देखो गाइस दम तो है इसमें। अभी ऑटोमेटिक लैंडिंग हो रहा है, हम उड़ाने जाते हैं। ये वाला तो गाइस ये बोल रहे हैं आवाज है गाइस। ये क्या होता है आवाज? नीचे रख। देखते हैं एक बार और। सही हो गया देखो। नीचे रख देना। दिमाग खराब हो रही है इतनी देर तो। को वापस छत पे ले जा रहे हैं, वापस उड़ेगा पहले जैसे। इस ऊपर गया है ड्रोन। गाइस हम दवा खा रहे हैं इससे, देखो। हाय गर्मी। गाइस इसकी रेट है, हम बताते हैं आपको। 1350 रुपये का है गाइस। हम लेके आए इसको अजमेर से। हमें लगता है 1350 तो वसूल हो चुके हैं इसके। इसकी वारंटी कुछ नहीं है गाइस। ये तो ऐसे ही है। भैया ने तो बोला ख़राब हो गया ना, तो हमारी गारंटी कुछ भी नहीं है। और ये अब तो लगता है मुझे ख़राब हो चुका है। इसकी लाइट काम आ रही है बस, और कुछ नहीं है। अब चलते घर पे। व्लॉग को यही एंड करते गाइस। लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर करेगा।
जरूर करें लाइक, एक लाइक जरूर करें, सब्सक्राइब भी करें।